हेलो दोस्तों। क्लास 12th फिजिक्स में आपका स्वागत है। आजकल हम क्लास 12th फिजिक्स का 11th चैप्टर कर रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है प्रकाश विद्युत सेल। हमने अपनी पिछली क्लास में प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में पढ़ा था। साथ हम ही हमने यह देखा था कि आइंस्टीन ने उसकी किस प्रकार से व्याख्या की थी। अब हम प्रकाश विद्युत प्रभाव पर आधारित एप्लीकेशन, जिसे हम प्रकाश विद्युत सेल कहते हैं, उसे समझते हैं। प्रकाश विद्युत सेल से तात्पर्य है कि एक ऐसा सेल, एक ऐसी युक्ति जो कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर आधारित हो, उसे ही हम क्या कहते हैं? प्रकाश विद्युत सेल कहते हैं। और इसको प्रकाश विद्युत सेलों को हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं, तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जिसमें पहला हमारा आता है प्रकाश उत्सर्जक सेल। हमारा पहला पार्ट है प्रकाश उत्सर्जक सेल, या इसको हम फोटो सेल भी कहते हैं या फोटो इमिसिव सेल भी कहते हैं। तो इसमें होता क्या है कि जैसे हम जानते हैं कि सेल में मुख्य रूप से दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक हमारा एनोड होता है, एक हमारा कैथोड होता है। और यदि एनोड से कैथोड के बीच में यदि हम कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो तो हम कहते हैं, और यदि वह परिपथ भी पूर्ण हो तो परिपथ में एक विद्युत धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाती है। तो इसी चीज सिद्धांत का हम यहां पर उपयोग करते हैं। हम कहते हैं इसमें इस प्रकार से एक कांच का, आप कह सकते हैं, एक बल्ब होता है। इस प्रकार से एक कांच का बल्ब होता है और इस कांच के बल्ब में हम कह सकते हैं कि एक इलेक्ट्रोड हमारा ये होता है। इस इलेक्ट्रोड को हम चाहें तो कुछ इस प्रकार से भी बना सकते हैं, और जो दूसरा हमारा इलेक्ट्रोड होता है, दूसरे इलेक्ट्रोड को हम इस प्रकार से बना सकते हैं। यह हमारी इस तरीके से एक छड़ या एक प्लेट हो सकती है। यह जो होता है इसे हम कहते हैं संग्राहक, या इसे आप एनोड भी कह सकते हैं। और यह जो हमारा होता है इससे हम कहते हैं उत्सर्जक, और इसे हम कैथोड भी कहते हैं। उत्सर्जक पर मुख्य रूप से एक हम कह सकते हैं कि प्रकाश विद्युत प्रवाह उत्पन्न करने वाला कोई भी एक पदार्थ की यह हमारा उत्सर्जक बना हुआ होता है, या इस उत्सर्जक के ऊपर ऐसे पदार्थ का हम लेपन कर देते हैं जो कि प्रकाश विद्युत प्रभाव को प्रदर्शित कर सके, तो यह हमारा कैथोड होता है। इन दोनों के दोनों को हम, इनके जो पॉइंट्स होते हैं, किसी हाई वोल्टेज के एक सेल से जोड़ देते हैं। इस प्रकार से हमने एक सेल से जोड़ दिया। साथ ही हम परिपथ में आप चाहें तो कह सकते हैं एक कुंजी लगा लेते हैं, या कुंजी की भी आवश्यकता नहीं है। हम सीधे यहां पर एक धारा नापने के लिए माइक्रोमीटर का इस्तेमाल कर लेते हैं, और यहां हमारा परिपथ क्या हो जाता है? पूर्ण हो जाता है। अब ये कार्य किस प्रकार से करता है? ये जो बाहर का हिस्सा होता है ये कांच का बना हुआ होता है, और इसका सिद्धांत ये है कि जब बाहर से कहीं से प्रकाश इस उत्सर्जक या कैथोड पर आपतित होता है, इस प्रकार से प्रकाश यदि आपतित हो, तो ये उत्सर्जक या कैथोड के ऊपर हमने कहा प्रकाश विद्युत प्रवाह को उत्पन्न करने वाला कोई लेप लगा होता है, या उसका ये कैथोड बना हुआ होता है। तो जैसे ही इसके पृष्ठ पर प्रकाश पड़ेगा, प्रकाश विद्युत प्रभाव की जो प्रक्रिया होगी वो हम कह सकते हैं शुरू हो जाती है। और प्रकाश विद्युत प्रभाव की प्रक्रिया ये कहती है कि यदि किसी धातु के पृष्ठ पर कोई न्यूनतम आवृत्ति से अधिक आवृत्ति का प्रकाश पड़ता है, जिसे हम देहली आवृत्ति कहते थे, तो यह कैथोड क्या करेगा? इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन प्रारंभ कर देगा। अर्थात ये जो हमारा प्रकाश है जो यहां आपतित हो रहा है, जब ये प्रकाश इस कैथोड पर पड़ेगा तो कैथोड पे क्योंकि हमने लेपन करा हुआ है किसी प्रकाश विद्युत प्रभाव उत्पन्न करने वाले पदार्थ का, तो इसके कैथोड से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन शुरू हो जाएगा। ठीक इसके सामने हम एक संग्राहक लगा रखा है जिसे हम कहते हैं एनोड, क्योंकि एनोड पर कैसा आवेश होता है? धन आवेश होता है। तो यह इलेक्ट्रॉन जो यहां से निकल रहे हैं इन पर ऋण आवेश है, और इन इलेक्ट्रॉनों के सामने जब एक एनोड जो कि धनावेशित है वो रखा जाता है, तो यह एनोड इन इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करता है।
तो इलेक्ट्रॉन जल्द ही यहां से एनोड पर पहुंच जाते हैं, जिससे हमारा ये परिपथ पूर्ण हो जाता है और इस परिपथ में एक धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाती है और इस धारा का मान हम इस माइक्रोमीटर की सहायता से ज्ञात कर लेते हैं। हम देखते हैं कि परिपथ में धारा का मान आपतित प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर करता है, अर्थात यदि आपतित प्रकाश ज्यादा होगा, तीव्र होगा, तो परिपथ में बहने वाली धारा का मान भी ज्यादा होगा, और यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता कम होगी तो परिपथ में बहने वाली जो धारा है उसकी भी तीव्रता हम कह सकते हैं घट जाती है। तो आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुरूप ही इस परिपथ में धारा प्रवाहित होती है। तो इसको हम नाम देते हैं, इस प्रकार के सेल को हम नाम देते हैं प्रकाश उत्सर्जक सेल। इसी प्रकाश विद्युत सेलों की श्रेणी में हम दूसरा जो सेल इस्तेमाल करते हैं उस सेल को हम नाम देते हैं प्रकाश वोल्टीय सेल। प्रकाश वोल्टीय सेल। प्रकाश वोल्टीय सेल से तात्पर्य है कि यदि हम कोई एक ऐसा सेल बनाएं जिसमें मान लेते हैं, जैसे हमने यहां पर एक कॉपर पदार्थ ले लिया और इसके ऊपर हम एक लेपन कर देते हैं इस कॉपर के ऊपर, जिसे कहते हैं क्यूप्रस ऑक्साइड का। यह हमारा क्या है? Cu2O, क्यूप्रस ऑक्साइड। क्यूप्रस ऑक्साइड का लेप कर देते हैं और इस क्यूप्रस ऑक्साइड के लेप के ऊपर फिर से हम एक चांदी की एक हल्की सी जो हमारी अर्ध पारदर्शी परत होती है उसे चढ़ा देते हैं। ये हमारी होती है चांदी, एजी। और इस परिपथ को हम कह सकते हैं, एक हमने प्रतिरोध लगा दिया, साथ में एक माइक्रोमीटर लगा दिया और इस परिपथ को इस प्रकार से जोड़ दिया जाता है। बात आती है कि इसे हम प्रकाश वोल्टेज सेल क्यों कहते हैं। पहले तो हम यह समझते हैं, यह जो हमारा सेल है यह काम तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पर ही काम करेगा। अब प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है? अर्थात किसी धातु के पृष्ठ पर यदि प्रकाश पड़ेगा तो उससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे। तो जब हम इस ऊपर वाली जो हमारी सिल्वर की या चांदी की एक पारदर्शी परत होती है, जब इस पर प्रकाश डाला जाता है, इस प्रकार से ये प्रकाश आपतित हुआ। अब चूंकि ये वाली ऊपर की जो चांदी की परत है ये तो पारदर्शी है, तो प्रकाश कहां पहुंच जाएगा? Cu2O में पहुंच जाएगा, यहां पर पहुंचता है। इसके पहुंचने से क्या होता है कि इस क्यूप्रस ऑक्साइड पर जब प्रकाश पहुंच पड़ता है तो इससे इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि यह एक प्रकाश विद्युत प्रभाव को उत्पन्न करने वाला लेप है। तो जब इससे इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होंगे तो यह इलेक्ट्रॉन कहां पहुंच जाते हैं? जो हमारी चांदी की परत होती है इसकी तरफ आकर्षित होते हैं। तो कुछ ही देर बाद ये हमारी चांदी की जो परत होती है ये हमारी ऋणात्मक हो जाती है, ऋणावेशित हो जाती है, जबकि इसके सापेक्ष ये जो हमारा कॉपर होता है यह हमारा क्या हो जाता है? धनावेशित हो जाता है। तो प्रकाश के आपतित होने से हम कह रहे हैं क्यूप्रस ऑक्साइड से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं और वह इलेक्ट्रॉन हम कहते हैं सिल्वर की परत के पास पहुंच रहे हैं, चांदी की परत पर पहुंच रहे हैं, जिससे चांदी की परत ऋणावेशित हो जाती है, जिसके सापेक्ष ये जो हमारी कॉपर की नीचे की जो प्लेट है ये हमारी धनावेशित हो जाती है। तो इस प्रकार ऊपर की ओर एक ऋणावेश, नीचे एक धनावेश, तो यह अपने आप में इन दोनों प्लेटों के बीच एक विभवांतर उत्पन्न हो जाता है। और विभवांतर हम जानते हैं क्योंकि विभवांतर उत्पन्न करने का कार्य तो एक सेल ही करता है, अर्थात ये प्रकाश वोल्टेज सेल, इसलिए इसको नाम दिया गया है प्रकाश वोल्टेज सेल। ये एक वोल्टेज या एक विभवांतर उत्पन्न कर देता है इन दोनों बिंदुओं के बीच में, जिसके कारण इस बाह्य परिपथ में हम कह सकते हैं धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाती है। और बाह्य परिपथ में जो धारा होती है वह परिवर्तित होती है आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुरूप। यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता ज्यादा है तो बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा का मान बढ़ जाएगा, और यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता कम है तो बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा कम हो जाएगी। आप समझ सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता ज्यादा होगी तो इसका अर्थ है कि ये क्यूप्रस ऑक्साइड से जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं उनकी संख्या बढ़ जाएगी, और यदि अधिक इलेक्ट्रॉन सिल्वर की जो हमारी पारदर्शी परत है इस पर पहुंचेंगे तो सिल्वर क्या होगा? अधिक ऋणात्मक होगा, जिसके सापेक्ष कॉपर भी क्या होगा? अधिक धनात्मक हो जाएगा। तो इनके बीच की जो वोल्टेज डिफरेंस है, विभवांतर है, वो बढ़ जाएगा, और विभवांतर बढ़ने के कारण बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा का मान भी बढ़ जाएगा।
और यदि आपतित प्रकाश की तीव्रता कम होगी तो तीव्रता कम होने से क्या होगा कि हम कहेंगे कि क्यूप्रस ऑक्साइड से जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं उनकी संख्या कम होगी। उनकी संख्या कम होने के कारण जो हमारी चांदी या सिल्वर की जो परत है वह कम ऋणावेशित होगी, जिसके सापेक्ष कॉपर भी कम धनावेशित होगा, और इनके बीच का विभवांतर कम होने के कारण बाह्य परिपथ में बहने वाली धारा का मान भी कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम प्रकाश वोल्टीय सेल को समझ सकते हैं। तीसरा जो हमारा प्रकार होता है उसे हम कहते हैं प्रकाश चालकीय सेल। प्रकाश चालकीय सेल। तो प्रकाश चालकीय सेल से हम कह सकते हैं तात्पर्य है कि जब एक ऐसा सेल का निर्माण किया जाए जो कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के ही सिद्धांत पर आधारित हो। लेकिन इसकी खास बात क्या होती है कि इसमें प्रकाश पड़ने से अर्धचालक धातु की हम कह सकते हैं उसका प्रतिरोध घट जाता है और उसकी चालकता बढ़ जाती है। तो किस प्रकार से समझते हैं? हमने कहा इसका डायग्राम कुछ इस प्रकार से है कि हम एक नीचे एक लोहे की हम एक कह सकते हैं धातु का टुकड़ा या परत ले लेते हैं, लोहे की शीट कह लेते हैं, आप इसे शीट भी कह सकते हैं। इसके ऊपर हम कह सकते हैं कि अर्धचालक पदार्थ की एक परत चढ़ा दी जाती है। तो यह हमने चढ़ा दी इसके ऊपर एक, यह है अर्धचालक पदार्थ की परत, अर्धचालक पदार्थ की परत। और इसके ऊपर हम कोई एक पारदर्शी धातु की परत चढ़ा देते हैं, यानी कि अर्धचालक पदार्थ की परत के ऊपर पारदर्शी धातु की परत चढ़ा दी जाती है। अब यहां से हम एक सेल से जोड़ देते हैं, इसको एक प्रतिरोध जोड़ दिया, एक माइक्रोमीटर लगा दिया और इधर से इसको इससे जोड़ देते हैं। तो अब देखिए यह कैसे क्रिया करता है। यह जो हमारी बीच की है अर्धचालक पदार्थ की परत, यह हमारा हमने कहा यह अर्धचालक है, सेमीकंडक्टर्स है। सेमीकंडक्टर्स हम जानते हैं अर्धचालक पदार्थों की वह हम कह सकते हैं वह भाग है जिसमें कि हम कह सकते हैं एक विशेष परिस्थिति में उसमें धारा प्रवाहित हो जाती है और सामान्यतः धारा प्रवाहित वो अपने भीतर से नहीं करवाता है। अर्धचालकों की डिटेल स्टडी हम लास्ट के चैप्टर में बड़ी डिटेल से करेंगे। फिलहाल आपको अर्धचालक समझना है कि एक ऐसे पदार्थ जो विशेष परिस्थितियों में अपने अंदर चालक के गुण को धारण कर लेते हैं, अपने भीतर से विद्युत धारा को प्रवाहित कर देते हैं और सामान्य परिस्थितियों में अपने भीतर से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देते, तो वह हमारा अर्धचालक है। इसका अर्थ है कि सामान्य परिस्थिति में अर्धचालक का प्रतिरोध अधिक होता है, क्योंकि यदि किसी धातु का प्रतिरोध अधिक होगा तो वो अपने भीतर से धारा को प्रवाहित नहीं होने देगा। तो सामान्य परिस्थिति में हम कहते हैं इस अर्धचालक का प्रतिरोध क्या है, ज्यादा। अब जब हम कहते हैं कि ऊपर की ओर से कोई एक प्रकाश आपतित होता है, यहां पर मान लेते हैं इस प्रकार से प्रकाश आपतित हो रहा है, तो सबसे ऊपर क्या है, पारदर्शी धातु की परत है, तो वहां से प्रकाश अंदर आकर के अर्धचालक की जो परत है उस पर पड़ता है। जब प्रकाश इस अर्धचालक पदार्थ की परत पर पड़ता है तो इस अर्धचालक पदार्थ की जो प्रतिरोधकता होती है, जो प्रतिरोध होता है, वो घट जाता है आपतित प्रकाश के कारण। इसकी हमने कहा प्रतिरोध घट जाएगा। यदि प्रतिरोध घटेगा तो इस अर्धचालक की चालकता बढ़ जाएगी, चालकता बढ़ जाएगी तो इसको, जिसके ऊपर की ओर धातु की एक प्लेट है और नीचे की ओर लोहे की एक शीट है, इन दोनों को हमने एक परिपथ से क्योंकि जोड़ा हुआ है जिसमें एक सिरा धनावेशित एक सिरा ऋणावेशित होता है, तो हम कहते हैं कि यह परिपथ पूर्ण हो जाता है और यहां से क्या होता है, परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाती है। तो इस प्रकार से हम जो हमारा फोटो सेल है या प्रकाश विद्युत सेल है उसके तीनों प्रकारों को हम समझ सकते हैं। अब आता है कि प्रकाश विद्युत सेल के क्या उपयोग हैं। तो अब हम समझेंगे प्रकाश विद्युत सेल के उपयोग। प्रकाश विद्युत सेल के उपयोग। प्रकाश विद्युत सेल एक काफी इंपॉर्टेंट सिद्धांत है और इसका व्यवहारिक जीवन में हम कह सकते हैं काफी विस्तार से इसका उपयोग किया जाता है। सबसे पहले हम इसका उपयोग लेते हैं जिसे हम कहते हैं स्वचालित स्ट्रीट लाइट में। स्वचालित स्ट्रीट लाइट में
आप देखते होंगे मेट्रो सिटीज में शहरों के किनारे जो हम कह सकते हैं जो सोलर लाइटें लगी हुई होती हैं, उसमें इस प्रकाश विद्युत सेल का उपयोग किया जाता है। अब देखते हैं रात के समय वह जो लैंप होते हैं वो स्वतः ही जल जाते हैं, ऑन हो जाते हैं, और जैसे ही हम कहते हैं सुबह होती है वो स्वतः ही ऑफ हो जाते हैं। तो उन सभी में प्रकाश विद्युत सेल का उपयोग किया जाता है। और इसका तरीका क्या है कि प्रकाश विद्युत सेल में यह देखा जाता है कि जैसे ही बाहर की रोशनी तेज होती है, उसमें धारा प्रवाहित होनी शुरू हो जाती है प्रकाश विद्युत सेल में, जिससे कि बाहर का जो परिपथ होता है, यानी कि हम कहते हैं उस सोलर लैंप का जो परिपथ होता है वो ब्रेक हो जाता है और सोलर लैंप बुझ जाता है। और जैसे ही बाहर से प्रकाश की मात्रा कम होती है तो वो फोटो सेल अपना काम करना बंद कर देते हैं, प्रकाश विद्युत सेल अपना काम करना बंद कर देते हैं, और जो हमारा जो लैंप होता है वह जल उठता है। तो वहां पर किसका उपयोग किया जाता है? प्रकाश विद्युत सेल का उपयोग किया जाता है स्वचालित स्ट्रीट लाइटों में। दूसरा हम इसके लिए कह सकते हैं, इसको हम कहते हैं तीसरा नेत्र भी कहते हैं, थर्ड आई भी कहते हैं, क्योंकि इसका इस्तेमाल किया जाता है बैंकों में स्वचालित अलार्मों के लिए। आप कह सकते हैं स्वचालित अलार्म, स्वचालित अलार्म कहां कहां पर? बैंकों में या तिजोरियों में कह सकते हैं आप, तिजोरियों में। वहां ये किस प्रकार से काम करता है? हम जानते हैं कि बैंकों में या तिजोरियों में जहां पर भी चोरी की घटनाएं होती हैं, आपको पता है वहां पर चोर क्या करता है कि तिजोरी, पूरा कमरे में अंधेरा रहता है और तिजोरी चोरने के लिए चोर क्या करता है? किसी टॉर्च का इस्तेमाल करता है। अब यदि तिजोरी के अंदर या तिजोरी के ऊपर यदि हम एक प्रकाश विद्युत सेल लगा दिया जाए, तो जैसे ही बैंक शटडाउन होगा तुरंत क्या होगा? सारी लाइटें ऑफ हो जाएगी। यदि कोई चोर रात के समय आकर के तिजोरी खोल के जैसी टॉर्च की रोशनी उसके अंदर मारता है, तुरंत यदि उसके अंदर प्रकाश विद्युत सेल लगा हुआ है, तो क्या होगा कि जैसे ही प्रकाश उस प्रकाश विद्युत सेल पर पड़ेगा, तुरंत परिपथ पूर्ण हो जाएगा, और उस परिपथ से जुड़ा हुआ जो अलार्म होगा वह अलार्म क्या होगा? बज उठेगा, जिससे पता चल जाएगा कि बैंक में कहीं पर चोरी हो रही है। तो प्रकाश विद्युत सेल का यहां पर उपयोग किया जा सकता है। तीसरा हम कहते हैं इसका उपयोग किया जाता है गणित्र के रूप में, यानी कि स्वचालित गणित्र के रूप में। गणित मतलब काउंटर के रूप में, कि आप यदि चाहते हैं कि किसी हॉल में या किसी सभागार में जब लोग प्रवेश करते हैं तो आप चाहते हैं कि यह कितनी संख्या में प्रवेश कर रहे हैं, यदि यह गिनती आप करना चाहें तो क्या करा जाता है कि दरवाजे के पास ही हम क्या करते हैं कि एक प्रकाशीय सेल लगा देते हैं। अब प्रकाशीय सेल कुछ इस प्रकार से होता है कि एक सिरे पर से प्रकाश भेजा जाता है और दूसरे सिरे पर हमारा सेल लगा होता है। अब जैसे ही कोई व्यक्ति दरवाजे से अंदर की ओर प्रवेश करता है तो वह इनके मार्ग में क्या हो जाता है? बाधा उत्पन्न कर देता है। तो उतनी देर के लिए वो प्रकाश सेल क्या हो जाता है? हम कह सकते हैं रुकावट आ जाती है उसमें, तो काम करना बंद कर देता है। जैसे ही व्यक्ति जाता है दोबारा से लाइट पड़ जाती है। तो जितनी बार वो बंद होता है उसको क्या कर लिया जाता है? एक स्वचालित सिस्टम के द्वारा काउंट कर लिया जाता है, और इससे हमें पता चल जाता है कि उस प्रेक्षागृह में, उस सभागार में कितने व्यक्तियों ने प्रवेश किया। इसको हम क्या कर सकते हैं? कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अलावा चौथा, हम अंतरिक्ष में इसका उपयोग करते हैं। अंतरिक्ष में जो हम विभिन्न यान भेजते हैं वहां पर ऊर्जा के रूप में सौर ऊर्जाओं का इस्तेमाल किया जाता है। तो वहां पर भी हम किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? प्रकाश विद्युत सेल का इस्तेमाल करते हैं, जो कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा के रूप में परिवर्तित कर देता है। तो वहां पर यह ऊर्जा का एक मुख्य स्रोत है। इसके अलावा आप कह सकते हैं टेलीविजन में इस्तेमाल किया जाता है। टेलीविजन में हम कह सकते हैं थिएटर में जो हम, आप जानते हैं कि थिएटर में क्या किया जाता है कि एक हमारी फिल्म होती है और उसमें क्या होते हैं? चलचित्र बने हुए रहते हैं। उस चलचित्रों के ऊपर ही प्रकाश की तीव्रता से रिलेटेड एक सिग्नल कोडिंग बनी हुई होती है। जब प्रकाश उस सिग्नल कोडिंग पर पड़ता है तो उसकी तीव्रता के अनुरूप बदलने के कारण ध्वनि भी क्या होती है? उत्पन्न होती है। अर्थात वहां पर भी हम किसका उपयोग करते हैं? प्रकाश विद्युत सेलों का उपयोग करते हैं। आप कह सकते हैं कि इतना ही नहीं, बहुत सी अन्य जगहों पर, यानी कि हम कह सकते हैं जैसे रूपमापी के रूप में, कि
किसी व्यक्ति का कलर कितना फेयर है, कितना डार्क है, इस चीज को नापने के लिए भी हम प्रकाश विद्युत सेल का उपयोग करते हैं। इस प्रक्रिया के लिए क्या किया जाता है कि जो हमारी स्किन होती है उसके ऊपर प्रकाश डाला जाता है। अब वो प्रकाश जब परावर्तित होकर के वापस आता है तो उसे किसी प्रकाशिक सेल, प्रकाश विद्युत सेल के द्वारा रिसीव कर लिया जाता है। अब हम कहते हैं कि जो परावर्तित प्रकाश की जो मात्रा होगी वही ये डिपेंड, उससे ही हम ये पता लगाते हैं कि जिस हम कह सकते हैं सरफेस से ये करंट, जिस सरफेस से ये प्रकाश आ रहा है, जिस पृष्ठ से प्रकाश आ रहा है वो कितना तीव्र है, उसने कितना ज्यादा उसको अवशोषित कर लिया। इसके द्वारा हम रूपमापी के रूप में भी क्या कर सकते हैं, प्रकाश विद्युत सेलों का उपयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा हम कह सकते हैं, जैसे हमने कहा टेलीविजन में इस्तेमाल किया जाता है या अंतरिक्ष में इस्तेमाल किया जाता है, कई स्थानों पर प्रकाश विद्युत सेलों का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों आज हमने प्रकाश विद्युत सेल को मुख्य रूप से पढ़ा। हमने देखा यह मुख्य रूप से 3 प्रकार का होता है। एक हमारा होता है प्रकाश उत्सर्जक सेल, दूसरा होता है प्रकाश वोल्टी सेल और तीसरा होता है प्रकाश चालकी सेल। साथ ही हमने प्रकाश विद्युत सेल के जो मुख्य हमारे उपयोग थे उनके बारे में भी चर्चा करी। मुझे उम्मीद है आज हमने जो भी कुछ पढ़ा होगा वो आपके अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।